और देखना तुम्हें मौत ना आए मगर इस हाल में कि तुम अल्लाह के ताबे फरमान होकर, मुस्लिम होकर मरना। वही चीज है जो सूरह निसा में आई कि जो लोग यतीमों का माल नाहक हड़प कर रहे हैं वो अपने पेट में दोजख की आग भर रहे हैं। अब यहां पे अगर कोई यतीम का माल खाता है तो उसको आग जलती हुई तो महसूस नहीं होगी, लेकिन आखिरत में ये फिजिकल लॉ की तरह एक्टिवेट हो जाएंगे, मॉरल लॉस। बुखारी मुस्लिम में कितनी हदीस हैं कि जो लोग कंज बना के रखते हैं माल को और ज़कात नहीं देते, तो वो अजदहे की फॉर्म में, सांपों की फॉर्म में वही उसका माल उस पर मुसल्लत करती है। लोगों आगाह हो जाओ, मैं भी एक इंसान हूं।